हेलो फ्रेंड्स, अभी हमारे पास एक डेल 3542 का मदरबोर्ड आया है। ठीक है, इसमें दिक्कत आ रही है नो पावर की। देख सकते हैं आप बोर्ड को, तो ये नो पावर है और इसमें बहुत सारा मॉइस्चर भी दिख रहा है। आलू को भी देख सकते हैं ध्यान से, थोड़ा इस तरीके से पूरा ब्लैक ब्लैक सा पड़ा हुआ है ये। तो इसको अभी हमने चेक किया था। ठीक है, इसकी 19 वोल्ट की लाइन में शॉर्ट सर्किट हो रखा है। ठीक है, तो उसको आज हम सीखेंगे कि 19 वोल्ट की लाइन की शॉर्टिंग को कैसे रिमूव करेंगे और इस बोर्ड को किस तरीके से हम रिपेयर कर पाते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं ज़रा। तो चलो फ्रेंड्स, इसको ज़रा पहले तो इसको मल्टीमीटर से शॉर्ट सर्किट इसका चेक करते हैं कि कहाँ इसमें शॉर्ट सर्किट हो रखा है। ठीक है, मल्टीमीटर को भी रख दिया है मैंने, मदरबोर्ड को भी। तो सबसे पहले हम इसकी 19 वोल्ट लाइन की ये जो कैपेसिटर मॉसफेट वगैरह लगे हुए होते हैं उनको चेक करेंगे। चलो इसको चेक करते हैं ज़रा। जहाँ जहाँ हमारे 19 वोल्ट की सप्लाई जा रही है उस जगह को हमें चेक करना है। यहाँ देखते हैं, यहाँ पर भी देख सकते हैं शॉर्टिंग आ रही है। यहाँ दो कैपेसिटर लगे हुए हैं। ये शायद पहले भी कहीं बोर्ड को दिखा रखा है इन्होंने, क्योंकि यहाँ से ये कैपेसिटर भी एक उखड़ा हुआ है इसका। चलो कोई नहीं, और यहाँ चेक करते हैं जरा हम। नहीं, यहाँ पर नहीं आ रही। यहाँ भी देख लेते हैं, यहाँ भी नहीं है इस पर। यहाँ पर शॉर्टिंग आ रही है हमारी। चलो फ्रेंड्स ठीक, कोई नहीं। इसको ज़रा यहाँ देखता हूँ मैं। यहाँ पर हमारा शॉर्ट सर्किट बता रहा है। ये देखिए दो कैपेसिटर लगे हुए हैं। यहाँ पर पहले भी काम कर रखा है, तो एक यहाँ पर भी हमारी शॉर्टिंग आ रही है। चलो इसको पलट करके ज़रा देखते हैं। चलो यहाँ जो कैपेसिटर लगे हुए हैं ये भी 19 वोल्ट की लाइन में है हमारे लगे हुए। इनको भी एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी शॉर्ट सर्किट हमारा दिखा रहा है, ये देख सकते हैं आप। और बाकी यहाँ भी देख लेते हैं एक बार, यहाँ पर भी। और जहाँ जहाँ हमारे 19 वोल्ट डिस्ट्रीब्यूट हुआ है बोर्ड में, जहाँ जहाँ ये कैपेसिटर लगे हुए हैं सारी जगह पर हमारा शॉर्ट सर्किट दिखा रहा है। ठीक है, तो चलो इसकी शॉर्टिंग को हम कैसे रिमूव करेंगे वो देखते हैं। तो हमारे पास एक डीसी सप्लाई है। ठीक है, अब हम उसका प्रयोग करेंगे कि हम इसकी 19 वोल्ट की शॉर्टिंग कैसे निकालें। तो ये हमारे पास एक जंपर वायर भी है, मैनुअल। ठीक है, मैं इसको जंपर ऐड करा दूंगा। यहाँ पर एक करंट सेंस रजिस्टर्ड लगा हुआ है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर। तो मैं यहाँ इसकी एक साइड जंपर लगाऊंगा। ठीक है, देखिए ये वायर है,
लेते हैं, हल्का सा यहाँ पेस्ट लगा लेंगे। कौन सा कौन क्या हुआ बताइए। तो चलो यहाँ एक जंपर ऐड कर लेते हैं ज़रा। मंडे को चेक आ जाएगा, चेक से सही आएगा। सौरभ है तो ऊपर फोन लगाओ उसे। मैंने यहाँ लगा दिया है, ठीक है। और एक इसकी ग्राउंड वायर से टच कर लेंगे, ठीक है। ग्राउंड से इसको यहाँ लगा देंगे। चलो ये तो लग गया। अब डीसी सप्लाई को ऑन करते हैं ज़रा। ये हमारी डीसी सप्लाई है, मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। पहले हम इसको बिल्कुल 0 पे कर देते हैं। चलो इसको मैंने ऑन कर लिया है, देख सकते हैं। तो हल्के हल्के हम आहिस्ता आहिस्ता इसमें वोल्टेज इंक्रीज करेंगे। देख सकते हैं आप 0.7 वोल्ट पर ही इन्होंने कितना एम्पीयर उठा लिया है। चलो बोर्ड को अब आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे कि हमारी इसमें शॉर्टिंग कहाँ है। जल्दी जल्दी, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। तो यहाँ पर हमारा बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। यहाँ ये 2 कैपेसिटर लगे हुए हैं, देख सकते हैं ध्यान से। यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा गर्म पड़ रहा है। तो चलो मैं इनको निकालता हूँ। इसको डीसी को ज़रा बंद करते हैं। मैंने इसको बंद कर दिया है। और 1 मिनट, जो कैपेसिटर हमारे हीट हो रहे थे यहाँ पर लगे हुए हैं, ये दोनों हीट हो रहे थे, इनको निकालेंगे। चलो इनको निकालते हैं ज़रा।
शायद बंद हो रखा है, इसलिए इतना टाइम ले रहा है निकलने में ये। चलिए इन दोनों को चेक करते हैं, इनमें से कौन सा ख़राब है। तो फ्रेंड्स शॉर्टिंग तो हमारी निकल रही है। अब इन दोनों में से चेक कर लेते हैं कि कौन सा हमारा इनमें ख़राब है। ये वाला कैपेसिटर हमारा बीप कर रहा है, ये ठीक है, ये बीप नहीं कर रहा, ये बीप कर रहा है। तो मैं इसको ज़रा बाहर करता हूँ। ये कैपेसिटर था, ये इसमें शॉर्ट था हमारा। चलो मैं इसको भी बीप कर रहा है ना ये, इसी की वजह से हमारे पूरे बोर्ड में शॉर्ट सर्किट दिखा रहा था। चलो बाकी जगह को भी बोर्ड को ज़रा चेक कर लेते हैं एक बार। ठीक है, यहाँ पर शॉर्ट सर्किट दिखा रहा था, यहाँ पर से भी शॉर्टिंग रिमूव हो गई है। यहाँ पर भी हमारा शॉर्ट सर्किट बता रहा था, ये यहाँ से भी रिमूव शॉर्टिंग हो चुकी है। और यहाँ पर भी ये दो भी कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये भी बीप कर रहे थे। यहाँ से भी हमारी शॉर्टिंग रिमूव हो गई है। चलो इसके बाद निकाल देते हैं जो मैंने इसमें ऐड कराया था। चलो यहाँ पर जो कैपेसिटर हमने निकाला था वो लगा देते हैं। इस बोर्ड से एक निकाल लेते हैं। एक बार बोर्ड को और चेक कर लेंगे जरा, कहीं और तो कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही इसमें। तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, शॉर्टिंग हमारी रिमूव हो गई इससे।
चलो इसमें एक बार ज़रा पावर लगा करके देखते हैं क्या स्टेटस है इसका। पावर लगा दी है, CMOS सेल है नहीं, तो लैपटॉप ऑन हो गया है हमारा, फ़ैन भी मूव हो रहा है। ठीक है, इसको मैं बंद करता हूँ। ऑफ हो गया, फिर इसको ऑन करते हैं। ऑन हो गया, एक बार फिर ऑफ करते हैं जरा इसे। ऑफ हो गया, फिर से मैं इसको एक बार ऑन करता हूँ जरा। ठीक, ऑन हो गया। चलो इसको ज़रा डिस्प्ले चेक करते हैं। डिस्प्ले हमारा इसमें तो इसको ज़रा बोर्ड को इसमें ज़रा सेट कर दूँगा। बोर्ड को इसमें लगा देता हूँ। इसका बेस पर बहुत ज़्यादा गंदगी है। इसकी स्पीकर की वायर लगा देते हैं। चलो LCD की कनेक्शन कर लेते हैं। ये हो गया, मैं इसमें पावर लगाने जा रहा हूँ। फिर देखते हैं हमारे डिस्प्ले का इसमें क्या स्टेटस है। आपको बस सामने से दिखा देता हूँ डिस्प्ले का भी। तो चलिए इसमें मेरा पावर लगा देते हैं। पावर लगा दी है फ्रेंड्स, देख सकते हैं रैम उसमें लगी हुई है। लैपटॉप ऑन हो गया है हमारा और डिस्प्ले भी आ गया है। ये हमारा CMOS नहीं है इसलिए ये बीप आ रही है। तो आई होप गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने देखा कि हमने किस तरीके से इससे इजी वे में शॉर्टिंग को रिमूव कर दिया। फिर से इसको एक बार ऑन कर लेते हैं। ठीक है गाइस, आप भी इस तरीके की केस स्टडी आराम से कर सकते हैं।